सो वेलकम स्टूडेंट टू सुपर नॉलेज पॉइंट। सो गाइस इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द फॉर्मूलाज ऑफ क्लास 9th आईसीएसई बोर्ड ऑफ सम चैप्टर। द फॉर्मूलाज ऑफ क्लास 9th आईसीएसई ऑफ सम चैप्टर मींस इन पार्ट 1 वी विल डिस्कस अबाउट द फॉर्मूलाज ऑफ सम चैप्टर एंड इन पार्ट 2 वी विल डिस्कस अबाउट द फॉर्मूलाज ऑफ अदर इंपॉर्टेंट चैप्टर। सो गाइस our first chapter is rational and irrational number. So guys there will be no formula in rational and irrational number, only there will be concept. What is concept? If we will multiply the rational number to the rational number, it will also be a rational number. If we divide the rational number from rational number, it will also be rational number. If we add the rational number to a rational number, it will also be a rational number. If we subtract the rational number from the rational number, it will also be rational number. And if we multiply the rational number to irrational number, then the number is irrational. If we divide the number to the irrational, then the number is irrational. So guys, in the rational and irrational number chapter, there will be some basic concepts. But in the CI, there will be two topics of CI, means CI without using formula and CI using formula. So guys, firstly, we'll discuss about the formulas of CI without using formula. So guys, in CI without using formula, we do not use this formula. We use this formula, simple formula, P into R into T upon 100, means here the P for principal, rate time upon 100. Okay guys, so dekhiye, let's see, amount is equal to what? Principal plus interest, means amount is equal to principal plus interest, means the sum borrowed by a bank plus the interest which you have give the bank or borrowed. So SI is equal to P into R into T upon 100, means principal into rate into time upon 100. So there will be the two formulas of class 9th ICSE of compound interest chapter without using formula. But in using formula, there will be only one formula. A is equal to P1 plus R upon 100 ki power n. Means A is equal to P principal 1 plus R means rate upon 100 ki power n. N means number of years. Means how many years? So, yahan pe ho jayega number of years. Okay guys. So, then we will discuss about the formulas of class 9th ICSE board of expansion chapter. So, the expansion chapter is very important. So guys, then we will talk about the chapter of expansion. In expansion chapter, there will be many formulas. So the first formula is, the first and very simple formula is A plus B ka whole square. A plus B ka whole square is equal to A square plus B square plus 2AB. So there is a simple formula. How we can give this value? देखिए a plus b का होल स्क्वायर मींस 2 टाइम्स इन टू a plus b. सो गाइस वी विल मल्टीप्लाई a फ्रॉम a, देन a फ्रॉम b, देन वी विल मल्टीप्लाई b फ्रॉम a एंड b फ्रॉम b, मींस वी विल मल्टीप्लाई ऑल नंबर्स फ्रॉम ऑल नंबर, मींस a टू टू अदर्स, b टू टू अदर्स. सो वी विल गॉट द वैल्यू ऑफ a plus b का होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर plus b स्क्वायर plus 2ab. देन द सेकंड फार्मूला इज a माइनस बी का होल स्क्वायर, a माइनस बी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab. सो हेयर देयर इज माइनस एंड इन द a प्लस बी होल स्क्वायर आइडेंटिटी ऑल विल बी प्लस. सो यू विल रिमेंबर दिस कॉन्सेप्ट, a माइनस बी का होल स्क्वायर इज सेम लाइक द a प्लस बी का होल स्क्वायर. सो a माइनस बी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab. And then the other formula is a plus 1 upon a ka whole square, simple like that, a square plus 1 upon a square plus 2. How we get this? A plus 1 upon a into a plus a into 1 upon a plus a into 1 upon a. Then we will apply the identity, let it will be a and b, a b ka whole square.
then we will apply this identity and I will got the value. Okay guys, then we will discuss about the some other formula. So guys, see, a plus b का होल स्क्वायर प्लस a माइनस b का होल स्क्वायर मीन्स इफ वी एड दोस नंबर मीन्स द नंबर a प्लस b का होल स्क्वायर एड a माइनस b का स्क्वायर देन वी विल गोट द वैल्यू. देखिए a प्लस b का होल स्क्वायर क्या है हम लोग के पास a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab और a माइनस b स्क्वायर a माइनस a प्लस b a माइनस b का होल स्क्वायर क्या है हम लोग इन दोनों को ऐड करेंगे और हम लोग का वैल्यू आ जाएगा. ओके गाइस, अब देखिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले फॉर्मूलास की तरफ. देन वी विल डिस्कस अबाउट द फॉर्मूलास ऑफ सच लाइक दैट ए प्लस माइनस बी प्लस माइनस सी का होल स्क्वायर मीन हियर वी विल मल्टीप्लाई बाय द इसका कॉन्सेप्ट जो है वो है ए प्लस बी प्लस सी इंटू ए प्लस बी प्लस सी. मतलब ए प्लस बी प्लस सी को हम लोग ए प्लस बी प्लस सी से मल्टीप्लाई करते हैं. तो देखिए तो सबसे पहले जो हम लोग इसका फॉर्मूला होगा इसमें देखिए जो होगा a प्लस मीन्स ए प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर. देखिए a प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर मीन्स a प्लस बी प्लस सी इंटू ए प्लस बी प्लस सी देन आंसर विल बी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर. व्हाट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए. ओके गाइस, ए प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए टू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए. देन वी विल डिस्कस अबाउट ए प्लस बी माइनस सी का होल स्क्वायर. व्हाट दैट ए प्लस बी माइनस सी का होल स्क्वायर इट विल बी वेरी इजी मीन्स सेम लाइक दैट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर इज सेम प्लस टू इज ऑल्सो सेम बट इन द ब्रैकेट वी विल change the sum signs like AB minus BC minus CA AB minus BC minus CA. What guys? AB minus BC minus CA then the formula like A minus B minus C ka whole square means A minus B minus C ka whole square and we will write this A minus B plus C then the next formula A minus B minus C ka whole square. So, firstly, we will discuss about the a minus b plus c ka whole square. It will be same like that a square plus b square plus c square. Means it will be same a square plus b square plus c square minus here minus 2. Then bracket ke andar hoga minus 2 ho gaya. Uske baad hoga ab plus bc plus ca. Kya hoga guys? Ab plus bc plus ca. Okay guys. क्या होगा ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए मीन्स यहाँ पे हम लोगों को हमने किया क्या मैं आपको बता देता हूँ ए माइनस बी प्लस सी को ए माइनस बी प्लस सी से मल्टीप्लाई किया. तो ए को ऐसे करेंगे बी को पहले देखिए ए को ऐसे करेंगे फिर ए को बी से करेंगे और फिर ए को सी से करेंगे मतलब सभी टर्म को सभी से मल्टीप्लाई करना है. फिर एक आता है ए माइनस बी माइनस सी का होल स्क्वायर मीन्स ऑल साइंस इन माइनस देन इट विल बी ऑल्सो वेरी इजी आई विल चेंज द मार्कर. ओके गाइस, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर क्या होगा गाइस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस टू ए बी हेयर एंड हेयर देयर विल बी टू माइनस मीन्स माइनस टू ए बी माइनस बी सी प्लस सी ए. ओके गाइस, दिस इज द फॉर्मूला ऑफ एक्सटेंशन ऑफ क्लास 9th आईसीएसई बोर्ड. देन द नेक्स्ट चैप्टर इज अवर फैक्टराइजेशन. So we'll discuss about the factorization formula. There will be only two or three formulas. Okay guys, so guys the for all the list of formulas I will give in the description box below. Okay guys, ab dekhiye iski baat karenge hum log factorization chapter factorization the identity which are in the expansion chapter almost some of the identity are in this and in the factorization chapter like that a plus b ka whole square is equal to a square plus b square plus 2ab and a minus b ka whole square is equal to a square plus b square minus 2ab then and identity a cube minus b cube. Oh my god, matlab power 3 ho gayi. Matlab isme hum log kya karna hai a plus b ko a plus b ko a plus b ko matlab 3 baar. Okay guys, so dekhiye isme hum log kya karenge
इसका जो आंसर आता है वो आएगा क्या, ए माइनस ए क्यूब माइनस बी क्यूब, तो इसका आंसर आने वाला है ए माइनस बी का होल क्यूब। अभी और है मतलब ए माइनस बी का होल क्यूब, सबसे पहले जो ए क्यूब माइनस बी क्यूब का जो पहला आएगा क्या आएगा, ए माइनस बी का होल क्यूब, क्या आएगा ए माइनस बी का होल क्यूब प्लस थ्री ए बी मीन्स थ्री ए बी, ए बी थ्री टाइम्स मीन्स थ्री ए बी ब्रैकेट के अंदर ए प्लस बी, ब्रैकेट के अंदर ए बी, ए क्यूब माइनस बी क्यूब गिव्स ए माइनस बी का होल क्यूब प्लस थ्री ए बी ब्रैकेट के अंदर ए प्लस बी। ओके गाइस सॉरी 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 माइनस है तो यहाँ पे क्या होगा ब्रैकेट के अंदर माइनस होगा, देन ए क्यूब प्लस बी क्यूब मीन्स वी विल एड द ए क्यूब प्लस बी क्यूब देन वी विल गॉट हेयर इट विल बी प्लस ए प्लस बी का होल क्यूब, इट विल बी इन प्लस एंड प्लस थ्री ए बी ऑल्सो प्लस थ्री ए बी, क्या होगा ऑल्सो इट विल बी माइनस थ्री ए बी। ओके गाइस देखिए ए क्यूब प्लस बी क्यूब का हम लोग को निकालना है तो इसका होगा ए प्लस बी का होल क्यूब माइनस थ्री ए बी, माइनस थ्री ए बी और ए प्लस बी मतलब ये इसका अपोजिट है, यहाँ पे ए माइनस बी क्यूब को क्या था ए माइनस बी का होल क्यूब ए प्लस बी का होल क्यूब थ्री ए बी माइनस थ्री ए बी ए माइनस बी ए प्लस बी। ओके गाइस सो देयर इज द फॉर्मूलाज ऑफ एक्सपेंशन मतलब फैक्टराइजेशन चैप्टर। ओके गाइस सो देन वी विल डिस्कस अबाउट द फॉर्मूला ऑफ क्लास फॉर्मूला ऑफ इंडिसेस चैप्टर इन नेक्स्ट वीडियो बिकॉज सो गाइस विदाउट वेस्टिंग अवर टाइम वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो, फॉर मोर वीडियोज वी विल सब्सक्राइब अवर चैनल सुपर नॉलेज पॉइंट एंड ऑल्सो सब्सक्राइब द चैनल ऑफ सुपर 90 क्लासेस।